सर्दी, खांसी, सिर दर्द या पेट दर्द, अब परेशान होने की ज़रूरत नहीं। पेश है जिंदा तिलिस्मात, 100% हर्बल यूनानी मेडिसिन जो दे आराम कई परेशानियों से। सर्दी, खांसी, सिर दर्द, पेट दर्द, कीड़े के काटने और स्किन इरिटेशन में दे फटाफट आराम। इंडिया मोस्ट ट्रस्टेड ब्रांड सिंस 1920। दवा हमेशा डॉक्टर या हकीम के देखरेख में ही लें और ऐसी जानकारी के लिए फॉलो करना ना भूलें।